वाह देखो हमारे पास है एरोप्लेन। कितना प्यारा एरोप्लेन है। वाह। और ये देखो हमारे पास कितने सारी गाड़ियां हैं। ये देखो ये क्या है, ये तो ग्रीन कलर की वेरी गुड कार है। और ये देखो ये हमारा ट्रक। वाह। और ये देखो हमारी लंबरगिनी कार, सबसे प्यारी कार। ओ माय गॉड। और ये देखो ये बस, कितनी प्यारी बस है। वाह। और ये देखो ये है हमारी एक और लंबरगिनी। ओ माय गॉड, ये तो बहुत बढ़िया गाड़ी है। चलो तो इन सबको हम लोग इस पट्टी पर से चलाते हैं। चलो तो चलो सबसे पहले हम इस गाड़ी को चलाते हैं। तो चलो 1 2 3। ओह वाह, ये तो बहुत दूर तक चली गई है। वेरी गुड। तो चलो अब चलाते हैं अपना एरोप्लेन। तो चलो। ओह नो, ये क्या, इसने तो एक्सीडेंट कर दिया है। ये क्या, ये तो बिल्ली है। तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं? नहीं मुझे कुछ नहीं हुआ। वेरी गुड, थैंक यू। और तुम आगे चले जाओ। तो तो चलो अब चलाते हैं अपनी इस वाली गाड़ी को। ये तो बहुत ही प्यारी गाड़ी है। चलो। ओ ये क्या, इसने तो डोरेमोन को टक्कर मार दी है। डोरेमोन तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं? लगी तो नहीं तुम्हें? नहीं मुझे कुछ नहीं हुआ। वेरी गुड, चलो बाय। तो चलो अब चलाती हूँ अपने इस ट्रक को। ये तो बहुत ही प्यारा ट्रक है। वाह। तो चलो। ओ ये क्या, इसने तो इस बेबी को टक्कर कर दी है। ये तो बहुत ही गलत हुआ है। बेबी तुमको लगी तो नहीं? नहीं मुझे कुछ नहीं हुआ है। अच्छा बाय। अच्छा तो चलो अब चलाते हैं अपनी इस वाली गाड़ी को। ये तो बहुत ही प्यारी गाड़ी है। चलो। ओ ये क्या मिला है हमको? ये तो वाटरमेलन है। वाह ये तो बहुत ही प्यारा है। मुझे तो बहुत भूख लगी है। चलो हम इसको खा लेते हैं। वेरी गुड, चलो बाय। तो चलो अब चलाते हैं अपना ट्रैक्टर। वाह ये तो बहुत ही बढ़िया ट्रैक्टर है। तो चलो। ओ ये क्या मिला है हम लोगों को? ये तो मैंगो है। ये तो बहुत ही प्यारा मैंगो है। वाह चलो हम इसको खाते हैं। वाह ये तो बहुत ही टेस्टी है। बाय। तो चलो अब बारी है अपनी हाथी की। वाह ये तो बहुत ही बढ़िया हाथी है। चलो इसको चलाएं। नो ये क्या हो गया, एक हाथी ने एक हाथी को टक्कर मार दी है। ओ नो, ये क्या, तुमको लगी तो नहीं? नहीं मुझे कुछ नहीं हुआ। चलो अच्छी बात है। वेरी गुड, चलो तुम आगे बढ़ जाओ। वाह। तो चलो अब बारी है हमारी इसकी। चलो तो इसको ले चलते हैं। ये तो रैबिट वाली गाड़ी है। चलो। ओह नो, ये क्या, इसने तो इस शेर को टक्कर मार दी है। ओह नो, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। शेर तुमको लगी तो नहीं? नहीं मुझे कुछ नहीं हुआ है। चलो अच्छा बाय बाय। चलो तुम आगे बढ़ जाओ। वाह। तो चलो अब ले चलते हैं हम अपनी म्यूजिक वाली वैन। वाह ये तो बहुत ही प्यारी है। चलो। ओह नो, ये क्या मिला है मुझे? ये तो बनाना है। वाह ये तो बहुत ही प्यारा बनाना है। चलो इसको खाते हैं। ओह माय गॉड, ये तो बहुत ही प्यारा है। वेरी गुड, चलो तुम आगे चले जाओ। अरे वाह ये तो ट्रक है। वाह इसको तो चलो हम चलाते हैं। चलो। ओह ये क्या है? ये तो एप्पल है। वाह ये तो बहुत ही प्यारा एप्पल है। ये तो चलो इसको हम खाते हैं। चलो। ओह माय गॉड, ये तो बहुत ही प्यारा एप्पल है। चलो बाय। तो चलो अब चलाते हैं अपनी इस वाली गाड़ी को। ये तो बहुत ही प्यारी गाड़ी है। वाह चलो। ओह नो, ये क्या, ये तो अंगूर है। वाह ये तो ग्रेप्स है। ये तो बहुत ही प्यारे ग्रेप्स हैं। चलो तो हम इनको खा लेते हैं। ओह वाह ये तो बहुत ही टेस्टी है। क्या आपको ये पसंद है? आपको पसंद है तो कमेंट में जरूर बताएं। अरे वाह ये तो बहुत ही प्यारी गाड़ी है। चलो तो हम इसको चलाते हैं। चलो। ओह वाह ये क्या, ये तो हमको पैसे मिले हैं। अरे वाह, चलो हम इन सबकी चॉकलेट खरीदेंगे और खाएंगे। अरे वाह, आपको चॉकलेट पसंद है तो कमेंट में जरूर बताएं।